अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैंने इससे पहले आपको कई वीडियो दिखा चुका हूँ मेडिसिन के मतलब मेडिसिन दवाई के मतलब मैं आपको काफ़ी वीडियो दिखा रहा हूँ। अब ये एक वीडियो आपको दिखाने वाला हूँ। ये एक बच्चों के लिए है, छोटे बच्चे जो होते हैं जो 1 माह से 6 महीने तक बच्चों को जो कि वो मेडिसिन नहीं ले सकते, तो उसके लिए कि मैंने कतरे आपको बता रहा हूँ। आप इस कतरों को इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। ये कतरे हैं एपिजोल। इस कतरों को आप बच्चों को दे सकती हैं। तो इसके मतलब ये है कि ये छोटे बच्चे जो के पंखों की हवा लगने से ठंडक महसूस करते हैं, उनके लिए और वो उनकी नोज़ बंद हो जाती है और वो चीखें मारने लगते हैं। उसके 2 दिनों के बाद वो बच्चे फिर खांसी करने लग जाते हैं और खांसी बहुत ज़्यादा दिनों तक रहती है। उसके लिए ये एक बड़ा मुफीद कतरे हैं, ड्रॉप्स हैं। तो ये आप इसमें ये खुश्क खांसी हो या तर खांसी हो, ज़ुकाम वाली खांसी हो, रेशे वाली खांसी हो और खांसी के साथ अगर बच्चा उल्टी भी कर देता है तो उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आप ये बच्चों को दें और सुबह शाम बच्चों को 5-5 कतरे, जो 1 माह से 2 महीने तक के बच्चों को 5 कतरे दें और 6 महीने तक के बच्चों को ये 10 कतरे आप सुबह शाम 2 टाइम दें और इंशाल्लाह 2-3 दिनों के अंदर अंदर वो बच्चा आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, तंदुरुस्त हो जाएगा। और अस्सलाम वालेकुम।